शिवसेना ने जो उम्मीदवार घोषित किया है उत्तर पश्चिम के लिए उसके बारे में मैं भूमिका पहले से स्पष्ट कर चुका हूं उस उम्मीदवार के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप है ईडी के द्वारा छानबीन जारी है और भ्रष्टाचार का भी जो आरोप है वह कोविड के जमाने में जो मुंबई के गरीब प्रवासी मजदूरों को मुफ्त भोजन कराने की जो योजना थी उस योजना में से कॉन्ट्रैक्टर से उन्होंने दलाली ली जो खिचड़ी सप्लाई की गई थी उस खिचड़ी सप्लायर से उन्होंने दलाली खाई है जिसकी छानबीन हो रही है और ऐसे खिचड़ी चोर उम्मीदवार को शिवसेना ने हमारे सर पे थोपा है हम इसका सरासर विरोध करते हैं कम से कम मैं ऐसे खिचड़ी चोर उम्मीदवार के लिए काम नहीं करूंगा ये मैं आज घोषणा कर रहा हूं दूसरी बात कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व जो हमेशा भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हाई लेवल हाई लेवल एक ग्राउंड लेते हैं हमेशा एक हाई मोरल ग्राउंड जिसको हम कहते हैं वो ग्राउंड लेते हैं क्या इस नेतृत्व को यह नहीं दिखा कि हमारे क्षेत्र में जो उम्मीदवार पेश कर रही है शिवसेना उस पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं तो मैं अपने शीर्ष नेतृत्व से अपेक्षा करता हूं कि ऐसे उम्मीदवार के संदर्भ में वो निश्चित तौर पर आपत्ति दर्ज करेंगे और उनका जो एक हाई मोरल ग्राउंड है भ्रष्टाचार के संदर्भ में जिसको लेकर के सदा हमारी तरफ से बयानबाजी होती है उसकी उसको लेकर के भूमिका स्पष्ट होगी तीसरी बात जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमारा जो नेतृत्व है उसको चिंता नहीं रह गई अब जो मुंबई में या पूरे देश में जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं या कांग्रेस का कहीं स्थापित नेतृत्व है उस नेतृत्व की कोई शायद कोई चिंता नहीं रह गई पिछले दस दिनों से पंद्रह दिनों से मेरे से किसी की कोई बातचीत नहीं हुई है किसी ने एक बार भी नहीं पूछा कि आपकी क्या अपेक्षा है और आपकी अपेक्षा पूरा करने में हम क्या कर सकते हैं अगर ये नहीं कर सकते तो क्या कर सकते हैं ऐसा मान कर चला जा रहा है नेतृत्व की तरफ से कि जिसको जो करना है करे हम इसकी किसी, किसी की चिंता नहीं करते हैं तो मेरा मुद्दा यह है कि एक तरफ कांग्रेस का नेतृत्व पूरे देश में न्याय पर आधारित एक घोषणा पत्र जारी कर रहा है और हिंदुस्तानी समाज के अलग अलग वर्गों को न्याय दिलाने की बात कर रहा है ठीक उसी वक्त उसके अपने कार्यकर्ताओं के साथ न्याय हो रहा है कि नहीं उसके अपने जो स्थापित नेतृत्व है उनके उनके ऊपर कोई अन्याय हो रहा है कि नहीं इसकी चिंता नहीं है तो ये जो न्याय की बात करने वाले लोग हैं कैसे उनके अंदर अन्याय हो रहा है इस पर वो ध्यान नहीं दे रहे हैं ऐसा मेरा मानना है नेतृत्व से मैंने अपेक्षा की थी कि पांच वर्षो से दो हजार उन्नीस में चुनाव हारने के बाद से लगातार अपने क्षेत्र में सक्रिय हूं और मुझे हक मिलता है मेरा हक बनता है यहां से चुनाव लड़ने का लेकिन शिवसेना ने दबाया और हम दबते चले गए और आखिरकार आज दृश्य यह है कि हम पूरी तरह से उस शिवसेना के सामने सरेंडर हो गए हैं जिसकी अपनी कोई अब वक्त नहीं रह गई बहुत ज्यादा शिवसेना का जनाधार है ऐसा नहीं माना जा सकता यह सिर्फ एक प्रकार का एक हाइप है और ऐसे कम जनाधार वाले पक्ष के सामने कांग्रेस का सरेंडर करना निश्चित तौर पर कांग्रेस का एक तरह से मैं समझता हूं कि एक एक श्रद्धांजलि लिखने का एक कार्यक्रम शुरू होने जा रहा है ऐसा मुझे दिख रहा है मैं अपने शीर्ष नेतृत्व से इतना ही कहना चाहूंगा कि मैं एक आध हफ्ते ज्यादा से ज्यादा इंतजार करूंगा मुझे मालूम है आप लोगों के मन में चिंता यह होगी कि हम अगला निर्णय क्या ले रहे हैं मैं साफ-साफ कहना चाहता हूं कि मेरे सामने अब सारे विकल्प खुले हैं मैं विकल्पहीन स्थिति में नहीं हूं अब जो होगा आर-पार होगा और आने वाले एकाध हफ्ते में इस प्रकार की घोषणा आपको सुनने को मिल जाएगी तब तक के लिए मैं निश्चित तौर पर अपने नेतृत्व की जो भी एक उनके मन में

हमारी पार्टी की तरफ से जिन लोगों को शिवसेना के साथ नेगोशिएट करने के लिए भेजा गया था तौर पर वो जो एक टफ नेगोशिएशन होता है, या टफ नेगोशिएटर होते हैं उस प्रकार की भूमिका नहीं निभाई मुझे ऐसा लगता है कि मुंबई में कांग्रेस की चिंता हमारे प्रदेश के नेतृत्व ने और देश के नेतृत्व ने नहीं की है यहाँ पर लाखों की संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं उन कार्यकर्ताओं को अकेले कार्यकर्ताओं कर, को अपने भरोसे छोड़ दिया नेतृत्व ने ऐसा साफ साफ दिख रहा है जो कि बहुत ही निंदनीय घटना है तो मैं बता रहा हूँ की जो हमारा शीर्ष नेतृत्व है पूरे नेतृत्व का फेलियर है अच्छा उत्तर पश्चिम मुंबई के लिए मैंने भी सुना था कि ऊपर से बातचीत हुई है और को रास्ता निकलेगा अब वो बातचीत क्या हुई कितनी हुई कितना काम कारगर हुई कितना असरदार थी उसका नतीजा सामने दिख रहा है तो निश्चित तौर पर हमारा नेतृत्व कांग्रेस को मुंबई में बचाने में फेल हो गया है यह साफ साफ दिख रहा है सांगली सांगली जो कि कांग्रेस पार्टी की ट्रेडिशनल सीट थी और मैंने सुना था कि सांगली के लिए कांग्रेस नेतृत्व का बड़ा आग्रह है फिर भी शिवसेना ने जिस तरीके से आज घोषणा कर दी है ऐसा लगता है कि उनको कांग्रेस नेतृत्व की कोई परवाह नहीं है आपको जो कहना है कहिए हम आपकी चिंता नहीं करता हम अकेले चलेंगे तो क्या शिवसेना कांग्रेस को यह चुनौती दे रही है कि हमको आपकी जरूरत नहीं है तो कांग्रेस के नेतृत्व को इस बारे में भी एक भूमिका लेनी चाहिए और अगर कांग्रेस की जरूरत शिवसेना को नहीं है तो कांग्रेस को अपनी भूमिका स्पष्ट करनी चाहिए क्योंकि शिवसेना अकेले दम पे एक चुनाव पूरे महाराष्ट्र में नहीं जीत सकती उसको कांग्रेस की मदद की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी एक छोटा सा सवाल से ने कहा भी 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 तरीके से सीटों को छीना गया है से, जिस तरीके से शिवसेना ने के पर इस प्रकार की स्थिति पैदा कर दी या इस तरह से मजबूर कर दिया कि लोग पार्टी से अलग होने लगे लोग पार्टी से नाराज होने लगे शायद शिवसेना का अपना एक हिडन एजेंडा हो सकता है कि कांग्रेस को पूरी तरह से खत्म किया जाए और कांग्रेस के वोट बैंक में

आपके उत्तर पश्चिम सीट को लेकर है या कई और ऐसे आपने सभी सीट का इसके अलावा दक्षिण में तीन हैं जो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बहुत ज्यादा लेकर कांग्रेस में लड़ा थी दूसरा सवाल यह है जिन शब्दों ने क्या आपको लगता है उसके बाद कांग्रेस पार्टी में बने रहना आपके लिए भी आसान होगा अल्टीमेटम को लेकर आपका खड़ा होता एक हफ्ते बाद क्या होगा वो आपको पता चल जाएगा चिंता <laughs> मत करिए लेकिन निश्चित तौर पर आपका सवाल क्या था कंफ्यूर होगा हाँ तो आपने देखा होगा मैंने प्रारंभ में ही कहा कि जिस तरीके से मुंबई की छह में से पांच सीटें शिवसेना के हवाले कर दी गई वो निश्चित तौर पर कांग्रेस पार्टी को मुंबई में पूरी तरह से दफन करने का एक कार्यक्रम है एक जमाना था मुंबई में पांच पांच एमपी कांग्रेस के हुआ करते थे कर साल, साल तो जनाधार रहा है ऐसे में दक्षिण मध्य मुंबई उत्तर मध्य मुंबई और उत्तर पश्चिम मुंबई के लिए हमारा विशेष आग्रह था दक्षिण मुंबई के लिए विशेष आग्रह था लेकिन दक्षिण मुंबई में चुकी जो वहां का शिवसेना का सांसद है वो उद्धव गुट के साथ है इसलिए हमने वो आग्रह छोड़ दिया था लेकिन हमारा शुरू से आग्रह था कि आप फिफ्टी फिफ्टी करिए तीन सीट हमारा तीन सीट आपका लेकिन जिस तरीके से शिवसेना ने जोर जबरदस्ती की है और एक तरह से कांग्रेस पार्टी को अपने घुटने पर लाके दे दिया है वह निश्चित तौर पर शिवसेना के पूरे नियत के तो ऊपर सवाल करने वाला है जो कांग्रेस का वोटर है वो कहां जाएगा कांग्रेस को जो वर्षों से लगातार वोट करते आए हैं क्या वो शिवसेना की हरकत के बाद शिवसेना के पास जाएंगे शिवसेना को वोट देंगे मुझे इस बारे में संदेह है बिल्कुल जब मैं जब मैं ये आह्वान कर रहा हूँ तो निश्चित तौर पर कांग्रेस का जो कैडर है जो मेरे से जुड़े हुए जो लोग हैं वो सारे के सारे लोग शिवसेना के इस कैडर शिवसेना के इस उम्मीदवार का विरोध करेंगे और सिर्फ डर ही नहीं कांग्रेस के कार्यकर्ता नहीं कांग्रेस को मानने वाले मतदाता भी इस खिचड़ी चोर के लिए काम नहीं करेंगे उसको वोट नहीं देंगे ऐसी मैं घोषणा कर रहा हूं तो क्यों क्योंकि कांग्रेस का जो बड़ा वोट बैंक है वह माइग्रेंट लेबर वाला वोट बैंक है अब माइग्रेंट लेबर ने जो कोविड के जमाने में दुख दर्द झेला है उसको हम सब बहुत अच्छे ढंग से जानते हैं हम सब भूले नहीं है तो वो वो कहने कहे उनके दोस्त थे रिश्तेदार थे उनके पड़ोसी थे और उन उन लोगों के जीवन के साथ जिन्होंने खिलवाड़ किया उन लोगों के जो भोजन के साथ जिन्होंने दलाली खाई है भोजन में ऐसे व्यक्ति के लिए निश्चित तौर पर कांग्रेस से जुड़ा वोटर भी काम नहीं करेगा वोट नहीं देगा अभी अगले हफ्ते हम बता देंगे चुनाव लड़ने का तो पूरा इरादा है चुनाव नहीं लड़ेंगे तो जाएंगे पांच साल घर पर बैठेंगे दो हजार उन्नीस लगातार जो बार्गेनिंग है कांग्रेस की वो खत्म होते जा रही है क्या में जब सरकार में भी आए तो कांग्रेस को तीसरे और मंत्रालय और सीधे मिली उसके बाद से लगातार कांग्रेस को विरोध किया जाने लगा उसको खत्म करने होने की सोची समझी साझी सची जाती लगी क्या देखिये अगर की बातें आपको याद है तो आपको ये बात भी याद होगी जब शिवसेना और कांग्रेस का सबसे पहले मैंने विरोध किया और बहुत खुल के विरोध किया और मैंने कहा था कि शिवसेना के साथ अलायंस करके गठबंधन करके यूपी करके आप अपने अपने आप को खत्म कर रहे हैं धीरे धीरे एक डी जनरेशन की प्रक्रिया शुरू होगी आज पांच साल बाद बिल्कुल मुंबई में वही चीज दिख रहा है हमने कहा था शिवसेना के साथ अलायंस नहीं होना चाहिए कांग्रेस का आप हार गए कोई दिक्कत नहीं नए सिरे से मैदान में उतरिए और एक सशक्त विपक्ष की भूमिका निभाते हुए कांग्रेस को फिर से पूरे मुंबई में और महाराष्ट्र में खड़ा किया जा सकता है लेकिन हमारे कुछ लोग ऐसे थे जिनको सत्ता की मलाई चाहिए थी सत्ता में सत्ता को शेयर करना था और इस वजह से वो चले गए और उसका नतीजा सामने अभी अभी तो बोल रहे है कि तो करना जो है। अगर बाला साहब थोराद जी खुद नेगोशिएशन करने वाली टीम के एक सदस्य थे और अगर वो कह रहे हैं रीथिंग करना चाहिए मतलब उनकी बात भी नहीं सुनी गई तो जो नेगोशिएशन करने वाली जो टीम थी जब उनकी ही बात नहीं सुनी गई है तो निश्चित तौर पर हम सबके लोग हैं तो मैं भी यही कह रहा हूं कि शिवसेना को इतना इतना एक्सट्रीम स्टैंड नहीं लेना चाहिए इससे कांग्रेस का जबरदस्त नुकसान है और कांग्रेस के नेतृत्व का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं कि आप अभी भी इंटरवीन करिए नहीं तो अलायंस तोड़िए अगर पार्टी को बचाना है तो अलायंस तोड़िए और मैदान में उतरिए लेकिन आप शिवसेना के साथ अलायंस करके अपने आप को हमेशा के लिए खत्म करने का जो फैसला कर रहे हैं वो बहुत ही आत्मघाती है पूरे कांग्रेस पार्टी के लिए और इसका असर पूरे महाराष्ट्र भी पड़ेगा महाराष्ट्र बाहर भी पड़ेगा

से और में जाने के तो सबसे पहले ये बता देता हूँ की जो सज्जन ये सवाल उठा रहे कौन संजय संजय निरुपम निरुपम जिस को शिवसेना प्रमुख बाला साहब ठाकरे ने दो दो बार राज्यसभा का सदस्य बनाया जो संजय निरुपम वर्षों तक शिवसेना का उपनेता था जो संजय निरुपम वर्षों तक शिवसेना का संपर्क प्रमुख था विदर्भ का जो संजय निरुपम बारह वर्षों तक दोपहर का सामना का संपादक था अगर दोपहर का सामने शिवसेना का हिंदी माउथ पीस अगर उस संजय निरुपम कोई को नहीं जानता मतलब वो व्यक्ति तौर पर एकदम हो गया उसको मेमोरी लॉस हो गया है, और ऐसे मेमोरी लॉस करने वाले व्यक्ति के ऊपर मैं बताया है कि अगले हफ्ते हम अपनी भूमिका स्पष्ट करेंगे तो एकदम से उड़ी मारने की जरूरत नहीं है थोड़ा सा धीरज रखिए जब विकल्प जब विकल्प खुले हैं, तो जब विकल्प खुलेंगे और जब विकल्प अख्तियार किया जाएगा तो विकल्प आपको दिख जाएगा दियार, दियार। एक कि उत्तर प्रदेश की बात महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा लोकसभा की सीटें आती है और ऐसे में जहां पर महाराष्ट्र में जब अपोजिशन दिखाई दे तो ये चुनाव से पहले बीजेपी की बड़ी जीत दिखाई देगी देखिए मुझे लगता है कि लगभग तीन चार महीने से लगातार चर्चा पे चर्चा बैठकों पे बैठकों तमाम जो बैठकों का दौर होता है वो चलता रहा इसके बावजूद अगर आपस में एक दूसरे का विश्वास हम अर्जित नहीं कर पाए और हमारे नेगोशिएशन टीम को आखिरकार बयान देना पड़ रहा है कि करें अपने फैसले पे तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं हम कमजोर हैं ऐसा दिख रहा है हाँ, अगर शिवसेना को ऐसा लगता है खींच लेगी तो वो बहुत बड़ी में बहुत बड़ी गलतफहमी में है। और वो खुद भी डूबेंगे और पूरे एमबीए को भी डूबाएंगे

उन्होंने एक पार्टी छोड़ी उसके बाद उनका उनसे मेरी बात हुई तो बोला कि हम लोग पार्टी छोड़ दिए इसका मतलब यह नहीं कि हमारा व्यक्ति का रिश्ता खत्म हो जाएगा हो गया है और तो कभी इधर आना टाउन साइड तो बताना चाय बात पिएंगे और मैं निश्चित तौर पर उस दिन किसी के घर गया था मिलने के लिए फिर मैंने इसे फोन किया उनको कि मैं इधर टाउन साइड में हूं तो उन्हें बताया कि मैं वॉक करके पहुंच रहा हूं आ जाओ हमने चाय पी हाँ निश्चित तौर पर दो पॉलिटिकल लोग बैठेंगे तो पोटिकल बातचीत होगी मैंने पूछा उनसे कि आपको बीजेपी में कैसा लग रहा है क्यों छोड़े छोटे समय किससे बात की किस तरह की पॉलिटिकल बातें हुई थी उसका कुछ लेना देना बीजेपी के से नहीं था लेकिन इस तरह से बातों को उठाया गया पर कोई दिक्कत नहीं मीडिया स्वतंत्र है अपनी बातों नहीं बोला था कि कभी इस तरफ आओगे तो मेरे घर पे चाय पीने आना अच्छा जरा देखते हैं मैं कोई तो बोल रहा हूँ पिछले दस दिनों में मेरे पास किसी का कोई फोन नहीं है नही सिर्फ नेतृत्व ने कभी भी सीरियसली बैठ के मेरे साथ चर्चा नहीं की कि भाई अगर ये सीट नहीं होती है तो दूसरी कौन सी सीट हो सकती है और ये सीट आपको क्यों मिलनी चाहिए ये आगरा कभी मेरे से विस्तार से विस्तार इस पर बातचीत नहीं की गई है तो मुझे ऐसा लगता है कि शीर्ष नेतृत्व ने अपने कार्यकर्ताओं और अपने स्थापित नेतृत्व जो राज्यों में है उनको अपने आप के भरोसे छोड़ दिया है या उनके मन में यह है कि वी डोंट केयर फॉर यू ऐसा शायद उनके अंदर एक सोच या फीलिंग आ गई है ऐसा एक मुझे एक अंदाज मिल रहा है पूरे व्यवहार से